दोस्तों स्वागत है आपका साई फैमिली डॉक्टर में। दोस्तों आज हम प्रोस्पैन कफ सिरप के बारे में जानेंगे। प्रोस्पैन सिरप क्या है, कौन लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं, इसका डोसेज क्या है और इसके क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं, इन सारी बातों को हम विस्तार से जानेंगे। दोस्तों प्रोस्पैन एक कफ सिरप है जिसमें ईवी के सूखे पत्तों का एक्सट्रैक्ट होता है। यूएसवी फार्मा कंपनी ने इसको मैन्युफैक्चर किया है। 100 ml की ये प्रोस्पैन सिरप 96 रुपयों में सभी मेडिकल शॉप्स में आसानी से अवेलेबल हो जाती है। प्रोस्पैन सिरप शुगर फ्री, अल्कोहल फ्री और कलर फ्री होती है, यानी इसमें हार्मफुल इंग्रेडिएंट्स नहीं होते और आप इसका इस्तेमाल प्रेगनेंसी में, डायबिटिक पेशेंट्स में और छोटे बच्चों में भी कर सकते हैं। प्रोस्पैन सिरप बलगम को पतला कर बाहर निकालती है। खांसी, गले में खराश और श्वास पथ में होने वाली सूजन में ये काफ़ी असरदार सिरप है। ब्रोंकाइटिस, निमोनिया और अस्थमा में होने वाली बलगम वाली खांसी में प्रोस्पैन सिरप बहुत ही लाभदायी होती है। अगर हम इसके डोसेज की बात करें तो 1 साल से 5 साल के बच्चों में 5 ml की मात्रा दिन में 3 बार, 5 से 12 साल के बच्चों में 10 ml की मात्रा दिन में 3 बार और बड़ों में 10 से 15 ml की मात्रा दिन में 3 बार ले सकते हैं। अगर हम इसके साइड इफेक्ट्स की बात करें तो इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते, मगर फिर भी आप इसका इस्तेमाल अपने डॉक्टर की सलाह से ही करें। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।